आउज़बल अमिन शेतवान बसमीम बद नज़री का इलाज ईमान व अफ़रोज़ बयान मौलाना जमील साहब की जुबानी इस बयान में बहुत ही अली कारगुज़ारी बयान की है कि बद नजरी से कैसा बचा जाए और इसका इलाज किस तरह मुमकिन है तो बहुत ही अहम बयान है और अहम कारगुज़ारी की गई है इस बयान में तो तमाम दोस्तों से इतमास है कि इस बयान को पूरा पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जजाक लाल मुबारक इशाद है बेशक आने वाली है मैं उसे महफी रखना चाहता हूँ ताकि बदला दिया जाए हर एक को जो वो कर रहा है हम सब के सब रात दिन कुछ न कुछ करते रहते हैं बोलना सुनना देखना लेना देना खाना पीना ये सारे आमार दो किस्म के हैं हज वजल को राजी करने वाले या अल्लाह सुबहाना हुआ था को नाराज करने वाले अल्लाह पाक को राजी करने वाले अमाल किए उसका बदला जन्म इनाम, नाराज करने वाले उसका बदला जहन्नम, अजाब। इसलिए हमें सोच के बोलना है क्या बोलना है क्या नहीं बोलना सोच के सुनना है क्या सुनना है क्या नहीं सुनना सोच के देखना है क्या देखना है क्या, देखना है, क्या नहीं देखना सोच के लेना और देना खाना और पीना अल्लाह ने हमें इंसान बनाया है इंसान बन के चलना है ना हैवान बन के चलना है और ना शैतान बन के चलना है हैवान बन के चलने का मतलब जो आया खा लिया जो आया पी लिया जो जहां मर्जी बैठ गए जहां मर्जी अपनी ख्वाहिश पूरी कर ली ये हैवान है उन्हें अल्लाह ने अक्ल नहीं दी है अपना पराया इसका शोर नहीं दिया है बकरी है उसे जहां घास अपनी खुराक नजर आएगी खाएगी जहां परिंदे हैं पूरे पिते रहते हैं जहां उसको अपनी रोजी नजर आएगी वो अपना खा के पेट खेगी ये बाहर जानवर है, हैवानात जहां अपनी ख्वाहिश पूरी होती जिनसी ख्वाहिहिश जहाँ पूरी होती देखी वही पूरे कर लेंगे उन्हें नहीं शोर निकाह का तलाक का उन्हें उनके लिए है ही नहीं उन्हें अल्लाह ने ये शोर दिया ही नहीं हमें शोर दिया है, हमें इंसान बन के चलना है हैवान बन के आम हैवान ऐसा नहीं चलना जहां पर और शैतान बन के भी नहीं चलना शैतान बन के चलने का क्या मतलब अल्लाह पाक ने कहा सच्चा करो वो कहता नहीं करता ये शैतान बन के चलना अल्लाह पाक ने कहा नमाज पढ़ो नहीं पढ़ता रोजा रखो हजार हाँ फ है वो कहता है नहीं करता एक मेरे पास आया कहता है मुझे बद नजरी की बीमारी है बद नजरी औरतों को देखना इसका कोई इलाज बतला दो मैंने अर्ज किया बतला देता हूँ ये हाजी अनवर का कंटीन मगर की तरफ जहा पैसों से रोटी और सालन मिलता है वो देखा है कहता देखा है मैंने कहा वहां जो सालन पकता है बड़े बड़े पतीले एक मण तो उसमें डाला हुआ है पक रहा है और नीचे गैस का चूला जलता है अर, अर, उसकी आवाज आती है हाँ। वहां सालन पत्ता देखा है कहता देखा है मैंने कहा पद नजरी का इलाज कुछ जब साधन पक रहा हो चूला जल रहा हो पचीले के नीचे चूल्हे के ऊपर बीच में अपना एक हाथ पूरा उसके अंदर कर देना और तीन गिर लेना एक दो तीन फिर हाथ निकाल लेना बंद नजरी का इलाज हो जाएगा अल्लाह ने कहा कहाना ये बिन असोरी ओमिनों को कह दो अपनी नजरों को नीचा रखे झुका के रखे अब अल्लाह का कहना नहीं मानता बदनजरी कर रहा है तो उसकी सजा क्या मिलेगी उस पर नजर हो सारा जिसम ने लिखा है कबीरा गुना वो है जिससे अल्लाह ने रोक दिया वो किया तो समझो कबीरा गुना का मुंतकिन हो गया बाजू को धोखा लगा शरीरा गुना शरीला कबीरा के मुकाबले में शरीरा होता है जी दाती है वो शरीरा नहीं होता है कोई गुना शरीला है ही नहीं कबीरा के मुकाबले में शरीरा है मसलन दो पहाड़ है एक पहाड़ बड़ा है दूसरा पहाड़ छोटा है तो छोटा पहाड़ किसी बंदे के ऊपर गिर जाए तो बंदा बच जाएगा फिर कहे कि छोटा ही पहाड़ है वो छोटा तो है लेकिन है तो पहाड़ है क्या बोलो वो शरीरा तो है है तो अल्लाह की नाफरमानी, वो बड़े के मुकाबले में शरीरा है हाँ, इसलिए शरीरा हो कबीरा हो नह किरन नीरतन इनत जीबान इनन हसा अगर छोटा भी हो उससे भी बचना कंकरियों से भी पहाड़ बन जाता है अगर वाकई में भी वो छोटा हो उससे भी बचना है कतरे कतरे से दरिया कंकरी कंकरी से पहाड़ पत्ते पत्ते से जंगल के दरख्त हमें हिसाब देना है क्यामत की क्यामत आने वाली है अल्लाह पाक कुरान में कह रहा इन के शक क्यामत आने वाली है अकाद उहा मैं उसे मख्ती रखना चाहता हूँ कि तुझ कुल्लू नर सिंह हर एक को बदला दिया जाए जो वो कर रहा है दिया जाए बदले का दिन है वो यो मुद्दी और कयामत दूर नहीं है नबीला इस्लाम की मुबारक हदीस है आते करीब हर वो चीज जो आने वाली है वो करीब है दूर नहीं है मौत आने वाली है करीब है कयामत आने वाली है करीब है जन्नत करीब है जहन्नम करीब है जो बुरे अमल करे जहन्नम करीब है हर एक को बदला दिया जाएगा जो वो कर रहा है इसलिए हमें ये जिंदगी होश से गुजारनी होश से तो मेरे भाइयों बुजुर्गों जिस तरह हमने ये कारगुज़ारी सुनी मौलाना जमील साहब की किब नज़री से कैसा बचा जाए तो इसके लिए इस बयान में जो जो बातें की गई है इस पर हमें अमल पैरा होना चाहिए और अपने हर एक बहन भाई बुजुर्ग को कोई तकलीफ़ नहीं देनी चाहिए क्योंकि ये दुनिया आर्जी है और हम यहाँ पर मेहमान बन के आए हैं और इस दुनिया से जाना होगा सबको ये एक धोखा है तो इससे अच्छा है कि अल्लाह अल्लाह के अहमाम अल्ला को बुरूका ला कर इस पर अमल पैरा होना चाहिए और किसी का दिल नहीं दुकाना चाहिए और किसी को तकलीफ़ नहीं देनी चाहिए जजाक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए माशा